हेलो गाइस, क्या हाल है। आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि जो हम इन्फिनिक्स के या कोई भी हम मोबाइल चलाते हैं तो उसमें हमारा साउंड ना कम हो जाता है या हमें ज़्यादा चाहिए होता है, तो वो कहाँ से करें हम तेज़। ये मैं आपको बताता हूँ। ये सबसे पहले आपने जाना है सेटिंग में। ठीक है, यहाँ से आप नीचे स्क्रॉल करें, लिखा हुआ साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पर है। इसमें से आप सबसे नीचे आए, सबसे पहले तो आप सबसे नीचे लिखा हुआ साउंड एनहेंसमेंट, यहाँ पर आके इसको ये बेस लाउडनेस है वॉल्यूम बूस्टर फॉर स्पीकर, ये ऑन कर दें। ठीक है, से बूस्ट थोड़ा ज़्यादा आएगी साउंड। तो इसके नीचे लिखा हुआ है DTS साउंड, यहाँ पे इसमें जाए। अच्छा, आपको चाहिए जैसे कि आप म्यूज़िक सुनते हैं तो उसमें आपको साउंड चाहिए ज़्यादा, तो आप म्यूज़िक पे कर दें यहाँ से। अगर आपको वीडियो प्ले करते हैं, कोई मूवी फिल्में या ड्रामे देखते हैं, उसमें चाहिए तो आप वीडियो पे कर दें। या अगर आप गेम्स खेलते हैं उसमें आपको साउंड चाहिए थे तो आप यहाँ से गेम पे कर दें। और ये जब गेम पे कर दें, आपको गेम खेलना है तो आपने गेम पे करिए। इसके नीचे लिखा हुआ है यूज़ गेम साउंड, इसमें आने के बाद ये याद है कि इसको आपने ट्रेडिशनल पे ही रखना है, इन फ्रंट या वाइड पे नहीं रखना, ट्रेडिशनल पे ही रखना है। और बाकी इनको नीचे जो लिखा हुआ है बूथ, इसको नहीं छेड़िएगा भाई। ठीक है, बस इतना आपने कर देना है, आपका साउंड आपका तेज़ हो जाएगा। बाकी अगर आप स्मार्ट पे करेंगे तो सब चीज़ें जो होंगी, म्यूज़िक, वीडियो गेम, इस पर सब नॉर्मली होगा जैसा है आपका। अगर आपको किसी चीज़ में इस ज़्यादा चाहिए, तेज़ चाहिए साउंड के, हमें ज़्यादा मिले साउंड, तो आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना यार। ख्याल रखना अपना, अल्लाह हाफिज़।